एक गांव में रमेश नाम का एक किसान रहता था। उसके घर में एक छोटी बहुत प्यारी बिल्ली थी। बिल्ली हर दिन किसान के खेत में जाकर चूहे पकड़ती थी, जिससे अनाज कभी खराब नहीं होता था। एक दिन किसान बीमार पड़ गया और कई दिनों तक खेत नहीं जा पाया। रात में चूहे अनाज खाने लगे, लेकिन बिल्ली ने पूरी रात जागकर सभी चूहों को भगा दिया। सुबह किसान ने देखा कि अनाज बिल्कुल सुरक्षित है। वह बहुत खुश हुआ और बोला, तू सिर्फ बिल्ली नहीं, मेरे घर की रक्षक है। रोने लगी। लाइक सब्सक्राइब करो।